तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं एसके राइडर न्यू वीडियो के साथ। तो चलो दोस्तों, एक छोटी सी राइड पे चलते हैं। और हमारे साथ है हमारा भाई एक, जिन्होंने अभी कुछ टाइम पहले मॉडिफिकेशन कराई थी। तो थोड़ा आवाज़ के लिए थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि थोड़ा गले में प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों, थोड़ा आवाज़ को थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि दो तीन दिन से मेरा गला ज़्यादा ख़राब हो रहा है, तो इसलिए मैं ब्लॉग नहीं बना पा रहा था। मैंने कहा आज थोड़ा सही है तो चलते हैं, ब्लॉग बनाते हैं। तो आज चलते हैं एक छोटी सी राइड के लिए। और देख रहे हो कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, बहुत ख़तरनाक वाली। बाकी चलते हैं, दिखाते हैं। पूरी वीडियो देखना तभी मज़ा आएगा। बाकी अभी कुछ टाइम पहले मैं वीडियो बना रहा था, थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी। बाकी आगे दिखाते हैं हम आपको। तो दोस्तों, ज़्यादा तो बोला नहीं जा रहा है, बहुत ज़्यादा थोड़ा सा गले में ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है। और मैंने सोचा छोटी सी वीडियो तो हम बना ही सकते हैं। दोस्तों, इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ गई थी, तो मेरा एक वीक जो है ऐसे ही ख़राब हो गया था, बहुत ज़्यादा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें ना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। फिर मेरे गले में भी प्रॉब्लम आ रही थी, तो इस वजह से डिले हो रहा था कि अब डालूँगा, अब वीडियो जाऊँगा बनाने। फिर तबीयत भी ख़राब थी, मैंने सोचा अब थोड़ा बेटर हो गया है तो चलते हैं व्लॉग बनाने के लिए। देख रहे हो दोस्तों, क्या मज़ा, जो राइड करने का मज़ा वो यही है कि आराम से सीधा रोड हो और अनलिमिटेड मज़ा। क्या साउंड आ रहा है। दोस्तों, भाई ने भी जो है इसमें एग्जॉस्ट चेंज करा रखा है, मॉडिफिकेशन है, फुल्ली रैपिंग करा रखी है भाई ने। और SC प्रोजेक्टर का एग्जॉस्ट है इसके अंदर, तो इसका साउंड आपको पता ही है, काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी लाउड है। तो दोस्तों, बहुत टाइम बाद मेरे को लगा है कि आज कुछ मज़ा आ रहा है। खुली रोड, खाली एकदम मज़ा। वरना बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था। अभी तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चली थी मेरे साथ भी, और प्लस बाइक के साथ भी। डेली में जब मैंने मॉडिफिकेशन कराई थी उसके बाद तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल हो गया था।